In the name of Allah, who is the most merciful and the most beneficent. Assalamu alaikum. Good morning. My name is Ummi Habiba, and today my presentation topic is from chapter 4, which is behavioral hearing test. First of all, we will know that what is hearing test. सबसे पहले हम देखेंगे कि हेयरिंग टेस्ट क्या होते हैं। हेयरिंग टेस्ट आर द एवेल्यूएशंस यूज्ड टू असेस एन इंडिविजुअल्स हेयरिंग एबिलिटीज एंड आइडेंटिफाई पोटेंशियल हेयरिंग इम्पेयरमेंट। हेयरिंग टेस्ट ऐसी एवेल्यूएशंस या असेसमेंट होती हैं जो कि यूज़ की जाती हैं इंडिविजुअल की हेयरिंग एबिलिटी को असेस करने के लिए और आइडेंटिफाई करने के लिए पोटेंशियल को हेयरिंग इम्पेयरमेंट्स की। यानी हेयरिंग टेस्ट ऐसी एवेल्यूएशंस होती हैं जो कि इंडिविजुअल्स की हेयरिंग एबिलिटीज़ को असेस करने के लिए या और हेयरिंग इम्पेयरमेंट्स की पोटेंशियल को आइडेंटिफाई करने के लिए जो है वो यूज़ किए जाते हैं। ऐसे टेस्ट होते हैं हेयरिंग टेस्ट। दीज टेस्ट कैन इंक्लूड या एग्जांपल्स ऑफ हेयरिंग टेस्ट आर प्योर टोनोडोमेट्री, टिम्पैनोमेट्री आर द टेस्ट ऑफ हेयरिंग टेस्ट। अब हम देखते हैं कि बिहेवियरल हेयरिंग टेस्ट क्या होते हैं। बिहेवियरल हेयरिंग टेस्ट आर अ टाइप ऑफ असेसमेंट यूज्ड टू एवेल्युएट एन इंडिविजुअल हेयरिंग एबिलिटीज। बिहेवियरल हेयरिंग टेस्ट ऐसी असेसमेंट की टाइप्स हैं जो कि इंडिविजुअल की हेयरिंग एबिलिटीज को एवेल्युएट करने के लिए यूज़ की जाती हैं थ्रू ऑब्जर्वेबल रिस्पॉन्सेज, मतलब ऑब्जर्वेबल रिस्पॉन्सेज के थ्रू। दीज टेस्ट ऑफन यूज्ड विद इन्फेंट्स, यंग चिल्ड्रन और इंडिविजुअल हु कैन नॉट रिस्पॉन्ड टू ट्रेडिशनल हेयरिंग टेस्ट। ये टेस्ट जो होते हैं वो इन्फेंट्स, यंग चिल्ड्रन और इंडिविजुअल्स के लिए यूज़ किए जाते हैं जो कि ट्रेडिशनल हेयरिंग टेस्ट के रिस्पॉन्स पर रिस्पॉन्ड नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल, बिहेवियरल ऑब्जर्वेशन ऑडियोमेट्री, विजुअल री-इन्फोर्समेंट ऑडियोमेट्री और कंडीशन प्ले ऑडियोमेट्री, ये एग्जाम्पल्स हैं बिहेवियरल हेयरिंग टेस्ट के। ड्यूरिंग बिहेवियरल हेयरिंग टेस्ट द चाइल्ड इज सीटेड इन अ साउंड बूथ रूम। यानी बिहेवियरल हेयरिंग टेस्ट के दौरान जो चाइल्ड है वो एक साउंड बूथ के अंदर जो है वो सीटेड यानी बैठा होगा। इसके अलावा जो है साउंड ऑफ वेरिंग इंटेंसिटी, साउंड जो है डिफरेंट इंटेंसिटीज की साउंड जो है वो प्रेजेंट की जाती हैं via celebrated speakers और earphones, और the audiologist look for and record the child responses। और इसके अंदर जो है वो audiologist जो है वो child के record या responses को जो है वो record करता है। और इसके अलावा जो है जो softest sound जो है present की जाती है child को और उसको audiogram के ऊपर जो है वो upload करता है behavioral hearing test के दौरान। नेक्स्ट हमारे पास है के टेस्ट के मेथड कौन कौन से हैं। बिहेवियरल हेयरिंग टेस्ट में कौन कौन से टेस्ट जो है वो हम यूज़ करते हैं, कौन कौन से टेस्ट जो है वो इंक्लूड होते हैं। बिहेवियरल हेयरिंग टेस्ट इंक्लूड द फॉलोइंग मेथड। नंबर 1, बिहेवियरल ऑब्जर्वेशन ऑडियोमेट्री। बिहेवियरल ऑब्जर्वेशन ऑडियोमेट्री में क्या होता है कि द चाइल्ड रिस्पॉन्सेज में कंसिस्ट ऑफ क्वाइटनिंग, आई वाइडनिंग एंड स्टार्टल एक्सेट्रा। इस टेस्ट के अंदर जो है वो ऑब्जर्वेशन ऑडियोमेट्री यानी इसमें जो चाइल्ड का रिस्पॉन्स है वो रिकॉर्ड किया जाता है यानी लुक किया जाता है। उसमें क्या किया जाता है, जो स्टार्टल का मतलब होता है कि आई वाइडनिंग यानी जो है वो चाइल्ड जो है वो किसी भी फॉर एग्जांपल वो एक सरप्राइज या आई को वाइड करेगा, सरप्राइजिंगली वो इंडिकेट करेगा, या स्टार्टल एक शॉकिंग जो है वो एक इशारा देगा। तो ये जो है सारी चीज़ों को रिकॉर्ड किया जाएगा। 0 to 5 मंथ के लिए जो टेस्ट यूज़ किए जाते हैं बिहेवियरल टेस्ट के अंदर, उसमें विजुअल री-इन्फोर्समेंट ऑडियोमेट्री होते हैं। विजुअल री-इन्फोर्समेंट ऑडियोमेट्री वो वाले टेस्ट होते हैं जिसमें हम कोई री-इन्फोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं बच्चे को। द चाइल्ड टर्न्स टू द साउंड स्टिमुलस एंड अ पपेट लाइट। जो चाइल्ड है वो साउंड स्टिमुलस पे टर्न करेगा किस तरह से, अप टू द रीइंफोर्स द चाइल्ड लिसनिंग बिहेवियर। अगर कोई चाइल्ड जो है बच्चा जो है वो किसी साउंड पे अगर टर्न करता है या किसी साउंड पे जो है वो कोई रिस्पॉन्स शो करता है तो उसको जो है उसके बदले वो रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड की जाएगी, कोई रिवॉर्ड दिया जाएगा। तो ये विजुअल रीइंफोर्समेंट ऑडियोमेट्री होती है। 6 मंथ टू 2+ ईयर के लिए जो बच्चे उनके लिए जो है कौन से टेस्ट किए जाते हैं बिहेवियर टेस्ट के अंदर, उसमें जो है वो कंडीशन ओरिएंटेशन रिफ्लेक्स ऑडियोमेट्री है। इसके अंदर क्या होता है कि दिस टेस्ट इज सेम एज अ विजुअल रीइंफोर्समेंट ऑडियोमेट्री की तरह ही होता है, लेकिन इसमें मल्टीपल साउंड सोर्सेज जो हैं वो यूज़ की जाती हैं और रीइंफोर्सेस जो हैं वो यूज़ किए जाते हैं। मैंने जो पेरेंट्स होते हैं वो इसको एक साउंड फाइंडिंग गेम डिस्क्राइब करते हैं। इसके अलावा जो है इसी 6 मंथ से 2 ईयर्स के लिए जो है वो कंडीशन प्ले ऑडियोमेट्री भी यूज़ किए जाते हैं बिहेवियरल टेस्ट में। इसमें क्या होता है कि जो एक लिसनिंग गेम दैट यूज टॉयज टू मेंटेन द चाइल्ड, ये एक ऐसी टेस्ट होता है जिसमें जो है वो टॉयज प्ले ऑडियोमेट्री यानी प्लेइंग टॉयज के थ्रू जो है बच्चे के अटेंशन को मेंटेन करते हैं, बच्चे को जो है वो टॉयज के थ्रू जो है उसकी टेंशन को मेंटेन किया जाता है और उसको फोकस किया जाता है कि वो लिसनिंग टास्क के ऊपर फोकस कर सके। फॉर एग्जांपल, द चाइल्ड होल्ड अ ब्लॉक। चाइल्ड जो है वो एक ब्लॉक को होल्ड करता है और वेट्स एंड लिसन फॉर द साउंड। उसको हम कहते हैं कि आप वेट करो और साउंड के लिए लिसन फॉर द साउंड, और साउंड के लिए जो है वो लिसन करो। व्हेन द चाइल्ड हियर द साउंड, चाइल्ड जो है साउंड को हियर करेगा तो वो जो अगर उसने उसको वो साउंड की आवाज़ मतलब उसको आवाज़ आएगी तो वो जो है वो ब्लॉक जो है बकेट के अंदर वो डाल देगा। तो ये जो है कंडीशन प्ले ऑडियोमेट्री होता है।
अब नेक्स्ट जो है ये 6 मंथ से 2 ईयर्स तक के लिए था। अब नेक्स्ट जो है 2 से अबव ईयर के जो बच्चे होते हैं उनके लिए बिहेवियरल टेस्ट कौन से होते हैं, उसमें कन्वेंशनल ऑडियोमेट्री होती है। इसमें क्या होता है कि इसमें होता है कि चाइल्ड जो है वो अपने हैंड को रेज करता है और वर्बली वो रिस्पॉन्स करता है इस टेस्ट के थ्रू। मतलब वो कन्वेंशनल रिस्पॉन्स देता है, वो अपने हाथ रेज कर सकता है, इसके अलावा वो वर्बली रिस्पॉन्स कर सकता है कि हाँ आई हियर इट, मैंने ये सुना, क्या ये मुझे साउंड सुनाई दी है। तो ये वाला कन्वेंशनल ऑडियोमेट्री होता है। नेक्स्ट हमारे पास है टेम्पेनोमेट्री। 4 टू 5 ईयर्स के जो बच्चे होते हैं, 4 टू 5 ईयर्स की एज के जो बच्चे होते हैं उनके लिए जो हमारे पास टेस्ट होते हैं वो कौन से होते हैं, बिहेवियर टेस्ट, टेम्पेनोमेट्री। टेम्पेनोमेट्री एक ऐसा अकॉस्टिक इमिटेंस टेस्ट होता है जो कि मिडिल ईयर सिस्टम को चेक करने के लिए हम यूज़ करते हैं। इसके अंदर जो है वो एक स्मॉल प्रोब या टिप जो है वो एयर कैनाल के अंदर इंसर्ट की जाती है और साउंड जो है प्रेजेंट की जाती है और उसके बाद उसको रिकॉर्ड किया जाता है। ये इतना ज़्यादा पेनफुल नहीं होता, लेकिन जो है थोड़ा सा स्ट्रफी इसमें फीलिंग होती है। नेक्स्ट है ऑटो अकोस्टिक एमिशन। ऑटो अकोस्टिक एमिशन जो है ये आउटर एयर सेल के फंक्शन को असेस करने के लिए यूज़ किया जाता है इन द इनर ईयर। आउटर एयर सेल फंक्शन जो है इनर एयर के अंदर उनको असेस करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसके अलावा जो है इट टेक्स अबाउट 3 मिनट्स पर रन, ये 3 मिनट्स पर रन टाइम लेता है। इसमें भी एक स्मॉल प्रोब जो है वो इंसर्ट की जाती है कैनाल के अंदर और साउंड जो है वो प्रेजेंट की जाती है और देन उसका जो रिस्पॉन्स है वो रिकॉर्ड किया जाता है। फिर है हमारे पास नेक्स्ट है 4 टू 5 ईयर्स के लिए ही जो है ऑडिटरी ब्रेन स्टेम रिस्पॉन्स। ऑडिटरी ब्रेन स्टेम रिस्पॉन्स जो होता है वो एक इलेक्ट्रोफिजियोलॉजिकल टेस्ट होता है। ये जो है 2 तरीकों से किया जा सकता है। इसमें जो है वो और इसमें जो है हम क्या 2 चीज़ें ये करते हैं, एक तो ऑडिटरी नर्व के फंक्शन को असेस करते हैं, दूसरा हम जो है हेयरिंग के लेवल को असेस करते हैं, एस्टिमेट हेयरिंग लेवल। साउंड आर प्रेजेंटेड थ्रू एन ईयरफोन। जो साउंड है वो एयरफोन के थ्रू प्रेजेंट की जाती है और जो वाइल 3 स्मॉल साउंड जो है वो सरफेस जो है इलेक्ट्रोड्स ऑन द जो 3 स्मॉल सरफेस इलेक्ट्रोड्स होते हैं ऑन और बिहाइंड ईच ईयर एंड वन यूजली प्लेस ऑन द फोरहेड। 3 स्मॉल सरफेस इलेक्ट्रोड होते हैं जो काम के पीछे होते हैं और एक जो होता है वो प्लेस ऑन द फोरहेड होता है, पिक अप द रिस्पॉन्सेज, जो कि रिस्पॉन्सेज को पिकअप करता है और जो साउंड फ्रॉम साउंड एंड फ्रॉम द इनर एंड द ऑडिटरी नर्व, जो कि इनर एयर ऑडिटरी नर्व से आ रहे होते हैं। तो ये था बिहेवियरल हियरिंग टेस्ट। थैंक यू।